वेलकम टू माय चैनल क्रिकेट लवर्स। तो आज की इस वीडियो में अपनी क्रिकेट वीडियो में साउंड और बैट को एक साथ कैसे लगाना जाता है, चलें दोस्तों स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले क्रोम पे जाएं, क्रोम ओपन करें। क्रोम ओपन करने के बाद आप सर्च करना है मिनिस्टेंट्स सर्च करने के बाद ये इंटरफेस आ जाएगा। इसको क्लिक करें और क्लिक करने के बाद ये देखो कितने सारे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। चलो इसमें से एक को क्लिक करते हैं और देखता हूँ किसका साउंड इफेक्ट अच्छा है किसका नहीं। इसमें से सारे साउंड इफेक्ट है। इसमें सर्च करता हूँ साउंड्स ऑफ फनी साउंड। चलो देखते हैं कौन कौन सा साउंड है। अभी सुना, इसको क्लिक करते हैं और नीचे से स्क्रॉल करके डाउनलोड MP3 ऑप्शन वाला इसको क्लिक करें, वो डाउनलोड हो जाएगा। चलो और दूसरा देखता हूँ इसमें क्या है। चलो तो गाइस जल्दी से जाएं अपने फ़ोन में डाउनलोड करें। अल्लाह हाफिज़।